टीकमगढ़ के ताल दरवाजा मोहल्ले में पटाखे फोड़ने के दौरान बच्चों के बीच हुए विवाद को लेकर राजेंद्र साहू और मकर ध्वज मिश्र के बीच कहासुनी हो गई, जिसके बाद राजेंद्र साहू ने अपने परिवार के लोगों के साथ मिलकर पड़ोस के मकर ध्वज में घर में घुसकर उसे और उसके परिवार वालों के साथ लाठी डंडे से जमकर मारपीट की। इसके बाद भी हमलावरों का गुस्सा शांत नहीं हुआ तो मकर ध्वज को घर से बाहर निकालकर उसे भी मारा पीटा गया, जिसमें उसे गंभीर चोटें आई। घायल को इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मिली जानकारी के मुताबिक इस घटना का वीडियो भी सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। वहीं घटना की सूचना पर पुलिस ने दोनों पक्षों के लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। 7 बजे का और हमारे बच्चे ने एक पटाखा जलाया, उस पर हम विवाद किया इन लोगों ने और वो सब लोगों निकाला है और 20-25 लोग थे तो उन लोगों ने मारपीट की हमारे बच्चों के, हमारे पति के साथ और हमारे साथ। तो वैसे लड़ाई हुई थी तो परसों भी उनके साथ रिपोर्ट की गई थी। कल है तो वो बच्चों की लड़ाई पर से उनके परिवार वाले आपस में भिड़ गए थे और दोनों तरफ से मारपीट की गई थी। इसमें पुलिस के द्वारा मिश्रा परिवार और साहू परिवार दोनों परिवारों के विरुद्ध प्रकरण पंजीबद्ध किए गए हैं।